गुड आफ्टरनून दोस्तों, राम राम। जय हनुमान दोस्तों। आज फिर से होने वाली एक रिलैक्सिंग मस्त वाइल्ड कैंपिंग है ना। हाँ भाई, पिछली बार तो क्या रिलैक्सिंग भाई, मज़ा आ गया था। आज भी कुछ कोशिश करेंगे ऐसी रिलैक्स करने की, है ना। हाँ, गजब का लोकेशन भी था पिछली बार भी। पिछली बार नदी के पास ना, हाँ वो झील एकदम मतलब क्लिफ में पानी था। इनका भी भाई अलग होता है, मज़ा आता है। भाई जो भी बोलो, खिली खिली धूप जो आ रही है ना, रोशनी से मज़ा आ रहा है। पिछली बार बहुत ठंड थी रात को, खास करके पानी के पास। तो पहाड़ी के पास आज भी ठंड होने का चांसेस है काफ़ी। मस्त कैंप फायर भी एक बनाना पड़ेगा हमको। हाँ, लेकिन आज मैं याद से जैकेट लाया हूँ भाई, पिछली बार जो गलती कर दिया था। एक बार बात बोलूँ भाई, क्या? जैकेट लाना मैं तो भूल गया भाई। तुम भूल गए? कमाल करते हो यार। मैं सर्दी सोच रहा- आ रहे हैं। मैं सोच रहा हूँ हाँ और कुछ दिन बाद दिन के टाइम में भी जैकेट पहनना पड़ेगा भाई। सूरज ढल गया, डर लगने लगा है ठंड के बारे में। अभी देखो, हाँ, मैं कितने देर से एक नोटिस कर रहा हूँ भाई। क्या नोटिस कर रहे हो तुम? क्योंकि हर बार आप चोटी में आते थे, आज क्यों भाई? चड्डी कुछ में आया करता था। लॉटरी वोटरी लग गया क्या? अच्छा खासा इतना भला बड़ा हाफ पैंट पहन के आता, तुमको चड्डी नजर आता था वो? चड्डी पहन के आता था क्या? मुगली समझा है क्या मेरे को? चड्डी पहन के होगा फूल खिलाऊंगा सोच रहे हो क्या? नहीं, मुझे लगता है कुछ कुड़ी बुड़ी मिल गया क्या? फिर वो सब बात नहीं है भाई। मामला ये, सर्दी आई है कि नहीं, सर्दी तो आ गया भाई। इसीलिए। और एक बात भाई, क्या? इसलिए ही समर आ रहे हैं ना। समर नहीं, विंटर। हाँ, विंटर भाई। समर कहाँ से तुम्हारे लिए स्पेशल आ रही क्या? ऑलरेडी जैकेट भी लाया हूँ भाई, अंदर रख दिया हूँ मैंने। मेरा जैकेट को तुम्हारा जैकेट बोल रहे हो? तुम्हारा नाम कहाँ लिखा है भाई? आज का लोकेशन भी काफ़ी पीसफुल है भाई। वो चेयर काफ़ी अच्छा लास्टिंग किया, ये पूरा फटेहाल हो गया। देखो इसका। इसका 2 क्वालिटी का आता है ना भाई। हाँ, आजकल तो व्हाइट कलर में भी मिल रहा है। ये तो पीछे लाया वाला लगता है मुझे। सेकंड टाइम लाया हाँ। हुआ चेयर। ये वाला ही क्वालिटी है भाई। आजकल ऐसे नहीं मिलते, आजकल व्हाइट वाला मिलता है। व्हाइट वाला और भी बढ़िया कलर के साथ साथ ये काफ़ी लास्टिंग करा। क्वालिटी भी बढ़िया। हालांकि फट तो नहीं रहा है, तो तुम ही बिठाऊंगा। फटेगा, गिरोगे तो तुम ही गिरोगे। तुम थोड़ा स्ट्रांग हो ना, तुम्हें कुछ नहीं होगा। मैं पतला दुबला, मैं क्यों ऐसे रिस्क वाले चेयर में बैठूंगा भाई? तुम ही इसमें बैठा करो, फट के गिरोगे तुमको कुछ नहीं होगा। भाई मैं क्या एक सजेशन दूँ? चाय वाय नहीं बनाएंगे क्योंकि सर्दी आ रहे हैं। क्या? मस्त सा एक, वो नहीं भाई, बात करते ही क्या सूप बनाएंगे बोल रहा हूँ मैं। गर्मा गर्म सूप पियेंगे बोल रहा हूँ, मज़ा आएगा थोड़ा, सर्दियों वाली फीलिंग। हाँ, विंटर भी तो आ गया है ना भाई। हाँ, ऑलमोस्ट, पूरी तरह से तो नहीं, ऑलमोस्ट। टमाटो सूप हॉट एंड सोर दोनों मिला के मिक्स करके बनाएंगे, मस्त तीखा वाला। एक चीज़ नोटिस किया कि नहीं? एक कंपनी है या अलग अलग भाई? ये तो कंपनी अलग अलग है, मिला लेंगे। उसमें क्या है, सूप पाउडर ही तो है। ये देखो चूल्हा, देख रहे हो कि नहीं? साफ़ कर दिया। कल थोड़ा टाइम मिला, भिगो दिया रात भर, पूरा साफ़ कर दिया, धूप में एकदम सुखा दिया। देखो आज जलता है कि नहीं पता चलेगा। और एक चीज़ नोटिस किया? क्या भाई? जब तुम सूप लाने गए थे, धीरे से पटक करके मैंने चेयर अदल बदल कर दिया। देखो पतले वाले चेयर में अभी तुम बैठे हो। इसीलिए मैं देख रहा हूँ हल्का हल्का क्या लग रहा है, बोल रहा हूँ भाई। काफ़ी आजकल पूरा चालाक बन रहे हो भाई। तुम हट्टे कट्टे आदमी हो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। मुझे डर लगा तो इसलिए बदल दिया भाई धीरे से, चुपके से। मजाक कर रहा भाई, घबरा मत, ये काफ़ी स्ट्रांग होता है।
हाथ से वैसे फाड़ोगे तो नहीं फटेगा, ठीक है। एक्सपीरियंस है भाई मेरा। मुझे भी पता है भाई, मैंने ऊपर चढ़ के भी ट्राई किया था। अच्छा ये बात है क्या? तो खामखा मेरे को डरा रहे थे तुम। मुझे कुछ उल्लू समझ गया क्या? देखो हाथ जल गया, हाँ, काम आ गया भाई। गर्म हो गया क्या? हाँ गर्म हुआ। एक पिए थे मिक्स्ड सूप। नहीं भाई, एक पनीर वाला, एक वेज वाला भाई। तीखा तीखा मीठा मीठा टमाटो का फ्लेवर है ना, मज़ा आ गया भाई। बढ़िया है। तो चाय से सूप का मज़ा भी अलग है भाई। सर्दियों में सूप में मज़ा आता है, हम्म। चाय का भी अलग मज़ा होता है, चेंज करना चाहिए बीच में। सूप का भी मज़ा अलग है ना। आज अभी से देख रहे हो कोहरा हो गया है पीछे पीछे, देखो पूरा हेजी कंडीशन है एकदम। रात तक और भी हो जाएगा लगता है इधर कोहरा पूरा। मुझे भी भाई। थोड़ा ऊंचाई पर है ना हम। अभी से ही ठंड पड़ना शुरू हो गया भाई। देखो हवा चलती है तो एकदम रोंगटे खड़े हो रहे हैं। तुम्हारे हो रहे कि नहीं अभी? हो रहे हैं हो भाई। रहे ना। भाई एक चीज़ तो भूल ही गए हम। क्या भाई? एक चीज़ भिगोना था आज, हाँ, वो पहले करना चाहिए था। आते ही उसको करना चाहिए था भाई। हम तो गए, ठीक है, फटाफट से अभी भिगो लेंगे, बाकी सब करते करते हो जाएगा। ऐसा ही करना पड़ेगा भाई। जल्दी जल्दी पियो। मिल जाएंगे यहाँ पर। बड़े बड़े तो नहीं, छोटे मोटे ही मिलेंगे भाई। कुछ भी मिलेंगे, चला लेंगे हम। जंगल एरिया तो है, पेड़ पौधे काफ़ी है, मिल जाएंगे लगता है। पता है ये कौन सा डाल है? कौन सा डाला भाई? टूर डाल है भाई, टूर डाल। इधर नहीं भिगाएंगे तो नहीं होगा। कितना हो जाएगा? आराम से ये भिगता रहे। भाई देख रहे हो पानी जमना स्टार्ट हो गया टेंट के ऊपर, कोहरा अभी से। पूरा हाथ पानी देखो, पूरा एकदम ऐसे करता हूँ हाथ में पानी देखो। रात को लगता है काफ़ी ठंड होगी भाई। अभी से ही ये लटकाने के लिए कहाँ है भाई? आज तो लटका नहीं सकता। लाइट वाइट लटका देंगे थोड़ा। ये वाला एक लगा लेते हैं। इसलिए कैंपिंग के मुकाबले यहाँ पर कम कीड़े हैं। उस टाइम बहुत ज़्यादा हो गए थे पिछली बार। तो पिछली बार जो मटके में बनाया था, अच्छा लगा कि नहीं? बढ़िया लगा भाई। और मिट्टी का चूल्हा काफ़ी टेस्टी भी था। इस बार ट्रेडिशनल चूल्हे पे उतर आए, स्टील वाले। भाई आज तो लकड़ी ढूंढने तो नहीं गए भाई। वो लाए हैं ना, वो देखो, वो आसपास से कलेक्ट किया हुआ लकड़ी है, बाकी यहाँ से निकाल लेंगे थोड़ा, नहीं हो जाएगा। ये हमारा वाला है, देखो। दो हो जाएगा? काफ़ी है। दो हो जाएगा क्या? आराम से, मुझे तो लगता है एक में ही हो जाएगा। कौन सा मटन पकाना है हमको? देखो, नहीं तो एक रख दूंगा क्या? ये तो साइड में रखते हैं, ज़रूरत पड़ेगा तो लगा लेंगे। ठीक है। देखो बैठते ही यहाँ पूरा भीग गया है ऑलरेडी, चेयर वेयर सब भीग जाएगी भाई। कोहरा हो रहा है चारों तरफ, ऊपर से ओस गिर रहे हैं। ठंड स्टार्ट की नहीं बोलो। काफ़ी ठंड हो रहा है भाई। तुम्हारा जैकेट को मैंने ही पहले पहनना पड़ेगा भाई। तुम्हारे लिए एक जुगाड़ है, याद है नहीं कि पिछले साल
रामू काका बने थे, आज रामू काका बन जाओ तुम, ठीक है? वो तुमको ज़्यादा सूट करता है। सही कहा भाई। ले आओ क्या? ले आओ नहीं तो भाई। रामू काका बन जाओ, बढ़िया होगा। नहीं, ठंड भी काफ़ी हो रही है भाई। हाँ, तुम रामू काका बन जाओ, मैं ये पिछले साल वाला जैकेट पहन लेता हूँ। पहनो भाई। ये काफ़ी लास्टिंग किया। नहीं, काफ़ी ठंड भी हो रहा है। एक्चुअली कोई प्रमोशन वगैरह नहीं कर रहा हूँ, सच में बता रहा हूँ। फ्लिपकार्ट से ही ऑर्डर किया था पिछले साल, देखो जैसे कि तैसे भाई, ज़बरदस्त लास्टिंग थी। मैं अगर ये पहन लूँगा तो कोई जानवर पीछे से आएगा तो सुनाई नहीं देगा भाई, कान सब कवर हो जाता है ना। फिलहाल इतने में चल जाएगा। कान को खोला रखना भाई। देखो जैसे कि तैसे है कि नहीं, बढ़िया एकदम। काका जी कुछ गाना वाना सुना था भाई। बेटा हो गया बेटा। हैं? काफ़ी ठंड लग रहा था ना। अभी जल्दी जल्दी से बेटा आग लगा लो, मैं थोड़ा जम जाओगे। ये हो जाए उसके बाद लगा लूंगा भाई आग, क्यों जाया करेंगे आग को, लकड़ियाँ वैसे भी कम है। ठंडी में पूरा सुड़ग जा रहा हूँ। अच्छे से ओढ़ लो भाई थोड़ा। घूंघट की आड़ से बोल के जो गाना याद है कि नहीं? वो गाना कैसे भूल पाऊंगा बेटा। दादी के साथ, दादी के साथ बीच में ही बैठा था, सामने में ही वो हीरो। अच्छा, तुम्हारे दादी के साथ तुमने वो मूवी देखा था क्या? मतलब ओह दादी नहीं, मतलब तुम्हारी धर्म पत्नी हमारी दादी के साथ तुमने मूवी देखा था क्या? तो ऐसे बोलो ना दादाजी, मैं कुछ और ही समझ रहा हूँ। सही पकड़ा बेटा। और डाल के देखो भाई, आवाज आएगा नहीं, सामने से खुल रहा। देखो देखो टॉर्च लाओ, डालो। कुछ तो था भाई उसे इधर। ये एरिया थोड़ा भालू वाला एरिया है तो भैया पूछो मत, पता नहीं भालू था या क्या था, कुछ तो गया भाई उधर से। देखा कि नहीं? देखा भाई। अब नजर नहीं आ रहा है, कोई बड़ा जानवर ही था लगता है। मुझे भी लगता है ऐसे ही। पैरों की आवाज़ ऐसे आया, मैं भी डर गया, चौंक गया पूरा। कुछ नाखून के निशान तो थे वहाँ पे, ऐसे कुरेदने जैसा। उस वक्त मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। ये इलाका एक्चुअली भालू वाला इलाका है। लाइट मारते रहो भाई। मैं देखता रहूँगा। और फिर से आ गया भाई वो कीड़ा, मैं डर गया। मैंने सोचा भालू आ गया। कैसे आ रहा है भाई, इसको निकाल फेंको। अरे भाई आवाज सुना कि नहीं? सुना? डरा दे रहा है, इसीलिए ही मैं टोपी नहीं पहन रहा हूँ, आवाज सुनाई नहीं देंगे। ठीक है भाई, काट लो फटाफट, आग जला लेंगे। इस जगह में कुछ कुछ हॉन्टेड जैसा फीलिंग आ रहा है मुझे। वही तो, हॉन्टेड है या जानवर है पता नहीं चल रहा है वो भी, अभी तक मैं भी कंफ्यूज हूँ। नहीं फटाफट काटो, आग जला लेंगे, तभी थोड़ा सहूलियत मिलेगा भाई। ऊपर से सारा कोहरा कोहरा हो रहा है, पानी पानी देखो एकदम। और एक काम भी कर दो, टमाटर काट के ये ब्लेंडर में डाल दो। वो तुम काटते काटते मैं ब्लेंड कर लूँगा। खत्म हो गया। हो गया, जल्दी हो गया भाई।
भाई पता तो नहीं चला भाई, जंगल में घुस गया लगता है मुझे। नहीं फिर भी मैं कांस्टेंट नज़र डाले हुए हूँ, रिस्क नहीं ले सकते ना, फिर से आ गया तो। मुझे लगा आते वक्त नाखून के निशान है भाई। आग जलाने वाला वो जो कैंडल जैसा होता है ना, वो भी डाल दिया मैंने, पकड़ लेगा। पकड़ लिया भाई, जल्दी चला है। सबसे पहले जीरा। अरे भाई सरसों बोल के अभी चाय पत्ती डालने वाला था, देखो। देखो भाई, मैं तो घर में चट्टा चाय ही बना डाला हूँ भाई। ये देखो सरसों का डिब्बा, चाय का डिब्बा, मुझे कैसे पता नहीं, देखो सेम सेम दिख रहा है कि नहीं? दिख रहा है कि सेम, या ध्यान कहाँ पे है भाई? ध्यान कहाँ पे नहीं भाई, दिख रहा है सेम, देखो। सेफ्टी के हिसाब से मैं भी ये निकाल दूंगा। ओके, लपटे उठ रहे हैं भाई, रख दो इसको अंदर। क्यों रिस्क लेना है ना? हाँ, एक बार तो जलाए हुए थे भाई, और दूसरी बार नहीं जलाना चाहता मैं। हाँ, मैंने बचाया। तुमने कहाँ बचाया भाई? वो तो ऑटोमेटिक मैंने ही देख लिया उसको। मिर्ची प्याज दे दो भाई। लो भाई। और थोड़ी देर के बाद प्याज भी हो जाएगा लगता है। कलर आएगा ना थोड़ा। हाँ, नजर डालते रहना भाई, टॉर्च डाल के देखो बीच बीच में। थोड़ा टॉर्च मार के देखो भाई। ये कहाँ का टॉर्च है भाई? टॉर्च किधर ली? ये लाइट कहाँ से लग गया भाई? टॉर्च किधर गया? वो सामने की तरफ, उस तरफ थोड़ा डाल डाल के देखो। अभी जानवर चलाया था भाई। पता नहीं वो भी कौन सा जानवर। सही है लगता है। आज कुछ गिदड़ कुछ आवाज नहीं है भाई, एकदम सुनसान है आज, देखो। भाई इतनी देर से तो कर रहे थे, प्याज हो गया तो? हाँ हो गया भाई। डाल दो टमाटर अभी। डाल दो, नहीं तो जल जाएगा तो फिर तुम्हें जला हुआ खाना पड़ेगा। गड़बड़ी हो जाएगा भाई। बस सरसों बोल के चापत्ती नहीं डालना भाई। नहीं नहीं, अभी ऐसी गलती नहीं होगी। नहीं तो तुमको ही सब खिला दूंगा। नहीं, जीरा पाउडर डाला भाई अभी, देखो धनिया पाउडर भैया। पहले अच्छा काम कर रहे थे भाई, अभी भी अच्छा ही काम कर रहा हूँ भाई, कौन सा बुरा काम कर रहा हूँ? हाफ चड्डी जब पहन के आते हो हाँ। ठीक काम करते हो। जब ये फूल वाला चड्डी पहनते हो, मसाला पाउडर भाई। फूल वाले चड्डी में क्या होता है? चड्डी नहीं भाई, ये पैंट है। तुम्हारा कारनामा मैं जानता हूँ भाई। देखो बाद में नहीं कहना नहीं बताया। देखो हल्दी पाउडर डाल रहा हूँ अभी। आखिर में तुम्हारा फेवरेट लाल मिर्च पाउडर। देखो तुम्हारे सामने नमक डाल रहा हूँ, फिर चीनी डाला मत बोलना। पहले तुम नजर डालो ऊपर से, ये दोनों डिब्बे सेम सेम दिख रहे कि नहीं? हड़बड़ी में सरसों बोल के मैं इसको निकाल रहा था, फिर पत्ते पत्ते दिखे। जब मैंने सोचा कि पत्ते पत्ते क्या दिखाई दे रहे बोल के पता लगा भाई ये सरसों है, ये चाय पत्ती है बोल के। नहीं तो डाल ही देता है इसको ऑलमोस्ट। जब इतना प्रूफ देते हो हाँ। तो गलती माफ भाई। मैं और रहा नहीं सकता तुम्हारा दुख भरी दस्ता देख के। तो गलती माफ तो भाई, तेल से मसाले छूट रहे हैं ना? हाँ छूट रहे हैं भाई, अलग हो गए। अलग भाई। बोलो सबसे पहले क्या डालूं? सबसे पहले डाल दो भाई, पत्ता गोभी डाल दो। अब सारे बाकी के सब्जियां एक साथ, गाजर, बीन्स, कैप्सिकम।
अब इसमें जाएगा दाल। क्या भाई ज्यादा हो गया लगता है क्या? ज़्यादा हो गया भाई। कोई बात नहीं, तुम हट्टे कट्टे हो खा लोगे भाई, तुम्हें क्या है। हाँ मैं तो खा दूंगा भाई। चलो सारा का सारा चावल तो डाल दिया, बाकी चावल के हिसाब से जितना चावल डाला उसका ऑलमोस्ट डबल पानी भी डाल दिया, क्योंकि दाल भी पकेगा ना। डबल पानी डाल दिया। अभी दम जैसा कर लेंगे। हाँ मैं सोच रहा था इस जगह छोटे हो जाएगा लगता है, बोल रहा था भाई मैंने। हाँ लेकिन ये एकदम सही हो गया, परफेक्ट है ना। थोड़ा नज़र भी डालते रहो, उस वक्त तो यहाँ से जानवर गया था बोल रहे थे, निगरानी करते रहो थोड़ा थोड़ा। पता चला फिर से कहीं से पीछे से इंतजार कर रहे हैं हमारा। यहाँ से ही गुजरा था भाई। ऐसे गुजरा था ना। मैं सोच रहा हूँ आग जल गया भाई। डर के मारे भाग गया होगा बोल रहे हो क्या? पास में नहीं आएगा। किस जानवर को डर नहीं है भाई आग के पास? ये तो सच है। अरे इसके अंदर क्या मक्खी भी प्रेस हो गई है क्या? ऐसे ही लग रहा है भाई मुझे तो। मुझे भी लगता है ऐसे ही भाई। हाँ इसके ऊपर ही चिपक गया है देखो। खाने में नहीं गया भाई, अच्छा है। सॉलिड पका है देखो। तुम तो खा सकते हो भाई, खाओ दबा के खाओ थोड़ा। मैं कहाँ खाता हूँ भाई। मेरा 120 साल हो गया मेरे को। 120 साल हो गए? पैदा हुए थे कब? 200 साल पहले? तुम्हारा आजकल जवानी बॉयस होता है ना, 16 या 17 होगा क्या लगता है मुझे। हाँ। देखो खाते खाते मैंने कहा था ना ठंड पड़ जाएगी, मैं भी जैकेट पहन लिया। तुम भी रामू काका बन गए देखो। हाँ। या दादाजी बन गए। बेटा शुरू करो, देखो भाई। दादी को बुलाओ क्या? दादी को मत बुलाना बेटा, नहीं तो अकेले अकेले खाते हो बोल के। हालत क्या करेगा बेटा? और बताने की हालत में नहीं रहोगे। गरमा गरम मजा आ रहा है। है ना? नमक एकदम परफेक्ट। प्योर वेज खाना भाई देखो आज, प्योर वेज। प्योर वेज ऐसे ही शॉर्टकट तरीके से बढ़िया होता है भाई। अलग से दाल बनाने की जरूरत नहीं, तड़का लगाने की जरूरत नहीं, ऐसे शॉर्टकट बना लो, मस्त बन जाएगा। पेट भर खाओगे भाई। वहाँ तो ज़्यादा हो गया, और भी है। भाई अब तो सर्दियाँ भी आ गई है लगता है। काफी ठंडे, धोना वोना करते करते हाथ एकदम ठंड, मतलब पूछिए मत। इसलिए मैं तो स्लीपिंग बैग के अंदर ही हूँ, ये भी शॉल के अंदर। हालांकि अभी के लिए चल जा रहा है, बाद में और भी मोटा वाला स्लीपिंग बैग है एक, वो तो घर में पड़ा है जानते हो। नहीं आजकल तो साल में ही काम चलाना पड़ेगा भाई। चल रहा है, नहीं तो जब तक काम नहीं चलेगा वो वाला मोटा वाला भी लाना पड़ेगा। और क्या करेंगे? बंद कर दो, बुझा दो बत्ती। और हाँ, दिवाली स्पेशल कैंपिंग करने के लिए बोल रहे हैं, वो भी जल्दी प्लानिंग करेंगे। हाँ ठीक है भाई। सुकून है तो? सुकून है भाई, सो जाओ।